गांव और शहर से जो आवाज आ रही है वह कांग्रेस की जीत सुनिश्चित कर रही है। पूर्व मंत्री कोटा उत्तर से विधायक शांति धारीवाल ने गुरुवार को स्टेशन संवाद कार्यक्रम के दौरान कार्यकर्ताओं का उत्साहवर्धन करते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी का प्रत्याशी चुनाव जीत रहा है, इसका आभास सभी को हो गया है। उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि आईआईटी, एम्स और कारखानों की बातें करने वाले 10 साल में किसी गाँव की कोई मांग भी पूरी नहीं कर पाए। अब हालात यह है कि शहर के साथ साथ ग्रामीण इलाकों में भी जनता सवाल पूछ रही है और उनके पास जवाब कुछ नहीं। विधायक धारीवाल ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि कोटा में जितनी भी फैक्ट्रियां शुरू हुई थी सब कांग्रेस के शासनकाल में हुई थी। भाजपा के शासन में यह फैक्ट्रियां बंद हुई लेकिन इन्होंने कुछ नहीं किया। साहब आपने क्या किया? आप पहले गांव में आए थे जब आपने बताया था कि मैं ये करूंगा वो करूंगा ये करूंगा वो करूंगा, कोई एक काम तो बताओ कि क्या किया आपने? ये क्या करते थे कि गांव में जब जाते थे तो गांव वाले मांग करते थे कि साहब इस गांव में ये काम होना चाहिए, तो उसको टालने के लिए ये कहते थे कि साहब ऐसा करो, सारे गांव वाले इकट्ठे करो और इकट्ठे होकर के एक प्लान बना करके मुझे दे दो, मैं करवा दूंगा। न तो गांव वाले सारे इकट्ठे हुए, एकमत हो गए और न वो काम हो गए। तो इस तरीके से जो है वो टाला टूली करके इन्होंने 10 साल अपने निकाल दिए। 10 साल में से जो 5 साल जो सबसे महत्वपूर्ण थे, जिसमें कि इनके पास ये तीसरे नंबर की कुर्सी पर बैठे हुए थे, राष्ट्रपति के बाद प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री के बाद में लोकसभा अध्यक्ष। ये चाहते तो सब कुछ कर सकते थे, यहाँ पर कोई रोकने वाला नहीं था। और इन्हीं के द्वारा जो उठाई, वक्त वक्त पर जो मांगे उठाई थी, आईआईटी लाएंगे, एम्स लाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। कांग्रेस एम्स नहीं ला रही, कांग्रेस आईआईटी नहीं ला रही, कांग्रेस ये नहीं कर रही, कांग्रेस कोई कारखाना नहीं ला रही, इस तरीके की वे जो बातें करते थे। लेकिन इन 10 सालों में कुछ भी नहीं किया। बल्कि इनके राज में जब राजस्थान में सरकार कांग्रेस भैरों सिंह शेखावत की थी, तो आपको याद होगा 1997 में नायलॉन बंद हुई, नायलॉन के बाद में मल्टीमेटल बंद हुई, ओरिएंटल पावर केबल बंद हुई, इंस्ट्रूमेंटेशन बंद हुई, इन्हीं के राज में हुई। ये सब कांग्रेस के द्वारा लाई गई थी, ये सारी कारखाने। अब कहते हैं अपने लोकसभा क्षेत्र के अंदर एक नए पैसे का काम नहीं करा है। लोकपा की आंखों के अंदर लोकसभा जो क्षेत्र है, तमाम हजारों, पता नहीं जाने कितने गांव लगते हैं, वो गांव वालों की आंखों के अंदर कोटा चुभने लग गया। एक ही बात कहते हैं, यार धारीवाल ने अतरो काम कराया कोटा के अंदर, कोटो चमन करा दियो। कोटा के अंदर देखो कहीं कहीं हो गयो, चारा चौराया हो गया, रिवर फ्रंट बन गयो, छोटी से छोटी गली भी सीमेंट की बन गई, नालियां बन गई, सारी होगी। यार इन्हें कहीं कराया, आवन 10 साल जो वोट दे रहा था बिरला जी के टाइम, इन्हें कहीं कराया। ये बहुत बड़ा मुद्दा है। खैर में लाए कि जिस कांग्रेस ने, जब देश आजाद हुआ तो लूटा पिटा देश था, बाहर के आक्रांताओं ने जब इस देश को लूटकर खोखला कर दिया था, तो इस कांग्रेस के बुजुर्गों ने इस देश को बनाया, सुई से लेकर के जितने भी इस देश की जरूरत थी पूरी की। उसके बाद इन्होंने एक माहौल बनाया और जनता उसके बेगाव में आती चली गई। और आज इस देश का हाल इन्होंने ये कर दिया कि पूरे देश को नफरत में तब्दील करके युवा लोग परेशान, बेरोजगार, यानी कि हर तबका, हर जात, हर बिरादरी आज उसी मोड़ पे आ गई है। 19 करें, गलियों में जाके लोगों को भ्रमित कर रहे हैं और नहीं तो और याद ही क्या बोल रहे हैं। अरे कोरोना में तो उनका एक भी कार्यकर्ता बाहर नहीं निकला, जबकि हमारे मंत्री जी
हमारे अमित भैया, हमारे राकू जी, हमारे उप महापौर जी सोनू कुरैशी जी तो सब्जियां ला ला के और वार्डों में बांटते थे और खाना हम घर घर पे पहुंचाते थे। लेकिन बताओ कितनी छोटी सी बात कर रहे हैं कि उनके कार्यकर्ता तो घर से नहीं निकले, हमने काम किया है। कल मंत्री जी ने कहा कि बिरला जी चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन वो ये तो बताए, जनता के बीच में जाके ये तो बताए कि मैंने क्या किया है, क्या किया है। एक काम तो गिनाए हमारे माननीय मंत्री जी शांति धारीवाल जी साहब। आप सब यहाँ बैठे हो, आपकी एक एक गलियां, आपके मंदिर, आपकी मस्जिद, कब्रिस्तान, शमशान, ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पर काम नहीं हुआ है। उनके लिए जोरदार ताली। जो काम इन्होंने हर चौराहे पे, ये कोटा है, बाहर से आते हैं, बाहर तुम्हारा कोटा तो एकदम ऐसा हो गया। हमारे माननीय मंत्री जी महोदय जब भी मंत्री बनते हैं और वो कोटा को, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो योजना चलाई थी, अभियान चलाया था, इतने जो पट्टे बांटे, क्या समझ गए आप? ठीक है ना? ये इस तरह का मामला है। तो साथियों ध्यान रखो, इस रावण को मारना है। रावण है ये। धारीवाल साहब बैठे हैं यहाँ, जब आम आदमी से या कार्यकर्ता से मिलते हैं तो ये कंधे पे हाथ डाल के मिलते हैं, कंधे पे। उस आदमी को आपने कभी सर झुकाते हुए देखा? वो किसी से भी कितना ही बड़ा नेता हो, और अभी तो उसका भाई कह रहा है कि मैं कहता हूं सिट डाउन, अमित शाह तो सिट डाउन। देखो घमंड कहां तूती बोल रही, देखो घमंड कहां जा रहा है इनका। रावण है या नहीं है? और रावण के तो 10 थे।